क्या हुआ पापा, रात भर आपको खांसी आती रही? हाँ बेटा, 4 दिन से खांसी आ रही है, कोई दवा असर ही नहीं कर रही है। पापा, खांसी के लिए आम दवा असर नहीं करेगी, इसीलिए आप ये आम सिरप को छोड़िए और आज ही लेकर आइए लवी आयुर्वेदा प्रोडक्शन की एलकफ गो सिरप। ये हर्बल फॉर्मूले से तैयार किया है जो सबसे फास्ट रिलीफ देता है खांसी में। इसे 2 साल के ऊपर के बच्चे भी ले सकते हैं। इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। ये सबसे कम कीमत की सिरप है। अरे वाह, ये मिलेगा कहाँ? किसी भी मेडिकल स्टोर से बाय करो या स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉल करो।